पहले मेरा पुराना एसी और बिल हर महीने ऊपर ही ऊपर। बस एक चेंज, 5 स्टार एसी, अब कंफर्ट भी सेम और बिल नीचे। 24 डिग्री सेल्सियस पे भी घर बिल्कुल कूल है और एनर्जी भी सेव होती है। 5 स्टार एसी प्लस 24 डिग्री सेल्सियस इक्वल्स टू सेविंग्स, मेरे लिए भी और प्लेनेट के लिए भी। चलो इंडिया, कूल बनो, स्मार्ट बनो।